आज इस वीडियो में Realme Narzo 20A के ऊपर वाटर ड्रॉप टेस्ट करेंगे। अगर ये फोन इस टेस्ट को पास कर लेता है तो उसका मतलब ये नहीं है कि ये फोन वाटर प्रूफ है, क्योंकि अगर ऐसा होता तो कंपनी आपको पहले ही बता देती कि ये फोन वाटर प्रूफ है। इस टेस्ट को परफॉर्म करने का मेन मोटिव ये है कि अगर आपके फोन के ऊपर एक्सीडेंटली पानी गिर जाता है या फिर आपका फोन बारिश में भीग जाता है तो क्या उस टाइम आपके फोन के बचने के चांसेस हैं या नहीं। तो व्यूअर्स से मेरी यही रिक्वेस्ट है कि आप लोग इस टेस्ट को परफॉर्म मत करिएगा। तो चलिए इस टेस्ट को शुरू करते हैं और 1 मिनट के लिए इस फोन को पानी में रखेंगे, उसके बाद देखेंगे फोन की वर्किंग कंडीशन। तो फोन को पानी में 1 मिनट हो चुका है। चलिए फोन को बाहर निकाल लेते हैं और इसे अच्छे से ड्राई कर लेते हैं। तो फोन हमारा अच्छे से ड्राई हो चुका है। चलिए इसकी वर्किंग कंडीशन चेक करते हैं। सबसे पहले देखते हैं फोन की टच। तो टच इस फोन की बिल्कुल प्रॉपरली काम कर रही है, हमें कोई भी लैग या फिर सेंसिटिविटी में इशू नजर नहीं आ रहा है। चलिए लगे हाथ इसका कैमरा भी देख लेते हैं। तो कैमरा भी बिल्कुल प्रॉपरली वर्क कर रहा है, अच्छे से फोटोज क्लिक हो रही है। चलिए इसका पावर ऑन ऑफ बटन और फिंगरप्रिंट सेंसर की वर्किंग देख लेते हैं। तो जैसे कि आप देख सकते हैं फिंगरप्रिंट स्कैनर और पावर ऑन ऑफ बटन काफ़ी अच्छे से काम कर रहा है। चलिए अब इसके वो पार्ट्स की वर्किंग चेक करते हैं जिनका पानी की वजह से डैमेज होने का डर सबसे ज़्यादा बना रहता है। तो फ़ोन का स्पीकर और वॉल्यूम रॉकर्स बिल्कुल प्रॉपरली वर्क कर रहे हैं। हेडफोन जैक की वर्किंग में कोई प्रॉब्लम नहीं है। हेलो 1 2 3 माइक चेक। हेलो 1 2 3 2 3 माइक चेक। हेलो 1 2 3। फोन के माइक में भी कोई इशू नहीं है। अभी इसको चार्ज करके देखते हैं। तो जी हाँ, चार्जिंग पॉट भी बिल्कुल प्रॉपर वर्किंग कंडीशन में है। Realme Narzo 20A ने वाटर ड्रॉप टेस्ट पास कर लिया है। तो ये फोन बच सकता है अगर इस फोन के ऊपर एक्सीडेंटली पानी गिर जाता है या फिर ये फोन बारिश में भीग जाता है। इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और शेयर कर दीजिए। होप टू सी यू इन माय नेक्स्ट वीडियो।